As Mr. Khan said, that we start this Waqf Faras Pakistan Community Forum in 2006, August. And we start as a name of Kalam Kabila, pen tribute. But then I noticed that in this borough, there are 70,000 people lives here. There's not a single organization on name of Pakistan. So then we convert our organization name by Waqf Faras Pakistani Community Forum. And we'll be doing this community service, which is mostly on the base of literature and poetry. And we do launch of the books as well. And we had some seminar about various subjects like disabled children, forced marriages, etc. And also we have a music program as well. So every first Sunday of the month, we used to do in different places, but now in these days we are doing the program 253 Lee Bridge Road. It's quite a big hall. And alhamdulillah, thanks God, that we have about 140 members of our group. And in every Mushaira, alhamdulillah, there are not less than 70, 80, 100 people join us every first Sunday of the month. And also I'm very grateful of this gentleman, Mr. Chaudhry Matloob, who's a very close friend of mine, who's helped me a lot and make a film of each poet and put on the YouTube. And I'm proud to say that our group is only one group in whole Europe that we have 501 film on the YouTube now. And every day I count 158 up to 200 people visit our poetry and the rest of the program. If you allow me, I will say a few words in Urdu as well. So, Khawateen Hazrat, ye hamara jo group hai, ye pehle Kalam Kabila ke naam se shuru hua. Aur Kalam Kabila ka naam hamare Iqbal Najib sahab ne tajweez kiya tha. Aur Arjuman Rashid sahab ke ghar hamari pehli meeting thi. To humne taqreeban 1.5 saal Kalam Kabila ke naam se poetry ka program shuru kiya. Uske baad chunke Waqf Store mein koi Pakistan ke naam se koi tanzeem nahi thi, लिहाजा हमने अपने इस ग्रुप को वाक़ फ़ारस पाकिस्तानी कम्युनिटी फोरम में जम कर दिया. और अलहमदिल्ला हम 2006 से लेकर अब तक हर महीने की पहली इतवार को नहायत ही भरपूर, अजीबुशान और कामयाब मुशायरा करते हैं, जिसमें कभी भी आज तक अलहमदिल्ला कभी भी 50 लोग या 60 लोगों से कम नहीं हुए. ऐसा भी होता है कई दफ़ा कि कुर्सियाँ कम हो जाती हैं, 150-160 पीपल तक होते हैं. हमने किताब की रस्म इजरा भी की, मौसीकी के प्रोग्राम भी किए, सेमिनार भी मुख्तलिफ मौजूदात पर किए. और इसमें दावत आम है, दरवाज़े खुले हुए हैं हर खास आम के लिए. गो हम एक मेम्बरशिप हमने रखी हुई है सिर्फ 10 पाउंड फॉर लाइफ. और आज तक हमने ना किसी से कोई ग्रांट ली, ना किसी से कोई इमदाद ली. हम 4 आदमी हैं जो इसको बड़ी कामयाबी के साथ चला रहे हैं. अब चूँकि मिस्टर खान साहब ने मुझे हुक्म दिया है कुछ पोइट्री का भी सवाल, with your permission, Mr. Mayor, we had he's my companion of the dance as well. We had a very good good time with various programs, mashallah. And we are proud to say that Mr. Mayor is a so open-minded and so friendly person. So we are honored to have you, sir. He's quite used to yeah, but I don't understand. अब से एक किताब मैं पंजाबी में गुजारिश करूँगा. अस किता कि उत्थे की जाना किसी फकीर ने जिथे ना भुख का रखिया सबर हो. उत्थे की जाना किसी फकीर ने जिथे ना भुख का रखिया सबर हो. बिन मंगे मौत पाई जपियां फिरे, बंदा चाई फिरदा अपनी कबर हो. ते जिथे बन जान अपने वांग गैरां, जिथे बन जान अपने वांग गैरां, चंगे मंदे दा ना कोई अजर होए. अमजद किंज रवी उस बस्ती अंदर जिथे चंगे बदे दी ना कदर होए. और एक गजल की इजाजत चाहूँगा. मैं अक्सर गजल जो है वो तरन्नम से पढ़ता हूँ, अगर इजाज़त हो तो चंद अशआर पढ़ूंगा मैं, ज़्यादा वक्त नहीं लूँगा. ये गजल जो पाकिस्तान में जलजला आया था उसके तनाजर में लिखी की थी और काफ़ी महफों में पसंद की गई. आ चुके हमारे प्रोफेसर साहब पाकिस्तान से तशरीफ लाए हैं तो मैं थोड़ी सी तस्वीर पेश करूँगा. अर्ज किया है
छाई जो हर सू बदली काली, आंख में आंसू आए देख सके ना पंछी डाली, आंख में आंसू आए। शेर पर गौर कीजिए, मेरे देश की जन्नत जैसी धरती उजड़ी उजड़ी, मेरे देश की जन्नत जैसी धरती उजड़ी उजड़ी, हर जा देखी जब बदहाली, आंख में आंसू। खैमों की बस्ती में वो जो जिंदा लाशें बसती हैं, खैमों की बस्ती में वो जो जिंदा लाशें के, उनकी आंख सवाली, आंख में आंसू आए। और ठंडा सीना धरती का है और भूख के मारे लो, ठंडा सीना धरती का है और भूख के मारे लो, दिल तीरा और रात है काली, आंख में आंसू आए। आई होप मिस्टर खान विल ट्रांसलेट दिस पोएम आफ्टर दैट। और शेर देखिए जी, क्यों कर हम परदेश को अपना, देश कहे बतलाओ, क्यों कर हम परदेश को अपना, देश कहे बतलाओ, किस किस जालिम ने रस्म ये डाली, आंख में आंसू आए। और शेर देखिए, किसको सीने से लिपटाए, किसका माथा चूमे, ओ किसको सीने से लिपटाए, किसका माथा चूमे, देख के घर का आंगन खाली, आंख में आंसू आए। और शेर देखें, जब आप पाकिस्तान जाते हो तो अक्सर लोगों के साथ ऐसा होता है, जिसने घर के बागीचे को अपने खून से सींचा, जिसने घर के बागीचे को अपने खून से सींचा, छोड़ गया जब उसका माली, आंख में आंसू आए। अब मकता है, हम जद कैसी आग लगी है लफ्जों के पानी में, मसलसा अमजद कैसी आग लगी है लफ्जों के पानी में, उजली गजलें हो गई काली, आंख में आंसू आए, छाई जो अरसू बदली काली, आंख में आंसू देख सके ना पंछी डाल।